لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، وہ جو اکیلا ہے جس کا کوئی شریک نہیں. ہر طرح کی حمد و ثنا اس مالک الملک کے لیے ہی ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا، اس کائنات کو بنایا اور اس میں بے شمار نعمتیں ہمارے لیے بنائی ہیں. اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام نازل ہوں کہ جنہوں نے اللہ کی توحید کی تعلیم ہمیں دی. اللہ رب العالمین کی توحید اور اس کی مخالفت شرک، یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جسے ہر مسلمان کو سیکھنا چاہیے، اس کی تعلیم حاصل کرنی چاہیے. توحید اسلام کی بنیاد ہے، تمام انبیاء کرام کی دعوت کا نچوڑ ہے، اور ہر نبی نے اپنے دور میں اپنی امت کو اللہ کی توحید کی طرف بلایا، اللہ کی وحدانیت کی طرف بلایا اور اپنی قوم کو یہ بتایا کہ تمہارا مالک، تمہارا خالق، تمہارا رازق ایک ہی ہے اور وہی عبادت کا مستحق ہے. تمام تر عبادتیں اسی کے لیے ہیں، دوسرا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اللہ کی توحید کا یہ عقیدہ ایسا عقیدہ ہے کہ جو مضبوط ہو اور جس پر ہماری بنیاد ہو تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں کمزور نہیں کر سکتی. اسی لیے اقبال نے کہا تھا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. عقیدہ توحید آپ موقع موقع سے اس بارے میں کچھ نہ کچھ سنتے ہیں، اور اسی لیے یہ بات دہرائی جاتی ہے، بار بار بیان کی جاتی ہے کہ لوگ اس کی طرف سے غافل نہ ہوں، اس کی طرف سے توجہ نہ ہٹے، کیونکہ نصیحت مومنین کے لیے فائدے کی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، نصیحت کرتے رہو، نصیحت مومنین کے لیے منافع بخش چیز ہے، فائدے کی چیز ہے. تو اس لیے میرے بھائیو، عقیدہ توحید کو مضبوط کرنا یہ ہم سب کی سب سے پہلی ذمہ داری ہے. میں نے جو آیت پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے توحید ہی کو بیان کیا ہے اور توحید کے ساتھ اس کے نتیجے کو بیان کیا ہے. فرمایا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان میں ظلم کو شامل نہیں کیا، اولئک لهم الامن وهم مهتدون، یہی لوگ امن و امان میں اور ہدایت یاب ہوں گے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے ایمان کے ساتھ ظلم کا ذکر کیا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جب اس آیت کو سنا تو وہ پریشان ہو گئے. صحیح بخاری میں اس آیت کی تفسیر میں حدیث نمبر 4629 میں لکھا ہے کہ صحابہ کرام نے آپس میں گفتگو کی اور یہ کہا کہ ایونا لم یظلم نفسہ، کہ ہم میں سے کون ایسا آدمی ہے جس نے کچھ نہ کچھ گناہ نہ کیا ہو.
अपने ऊपर कुछ न कुछ जुल्म न किया हो, तो ये आयत तो ऐसी आई है कि जिसने हर एक को शामिल कर लिया है। और इसी आयत को समझने के लिए सहाबे कराम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। सहाबे कराम का यही तरीक़ेकार था कि जब भी वो किसी मसले में परेशान होते थे, उलझते थे, कोई दीन का मसला समझ में नहीं आता था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर उसको समझ लेते थे। तो इस आयत को समझने के लिए भी लोग हाजिर हुए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत की तफसीर में फरमाया कि क्या तुमने उस आयत को नहीं पढ़ा जो अल्लाह ताला ने सूरह लुकमान में नाजिल की है, जिसमें कहा है इन्ना शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, के बिला शुबा शिर्क जुल्म अज़ीम है, सबसे बड़ा जुल्म है। तो यहाँ इस आयत में जुल्म से मुराद शिर्क है। तो अब तर्जुमा यह हुआ कि अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, कि जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अपने ईमान में शिर्क की आमेज़िश नहीं की, शिर्क को शामिल नहीं किया, उलाइका लहुमुल अमनु वहुम मुहतदून, वही लोग अमन अमान में रहेंगे और हिदायत याफ्ता होंगे। यानी जिन्होंने अपने ईमान को शिर्क से बचा लिया, अल्लाह के साथ किसी को साजी ठहराने से बचा लिया। शिर्क क्या है? तौहीद की जिद है, तौहीद का उल्टा है। तौहीद ये है कि हम तमाम दिल की गहराई से, जबान से और अपने अमल से इस बात का इकरार करें कि इस कायनात का बनाने वाला, खालिक व मालिक और हम सब का खालिक एक अल्लाह है, और वही अकेला इबादत का मुस्तहिक है। जितनी भी इबादत हो सकती हैं वो सब उसी के लिए ख़ास हैं, इबादत की तमाम तर किस्में उसी के लिए ख़ास हैं। तो अल्लाह के साथ किसी दूसरे की इबादत करना, किसी दूसरे को भी अल्लाह का साजी बना लेना, किसी दूसरे के अंदर भी वो इख्तियारात तस्लीम कर लेना जो अल्लाह ताला के लिए ही ख़ास हैं, यही शिर्क है। इसी शिर्क से बचने की ज़रूरत है। आज उम्मत का बहुत बड़ा तबका शिर्क में मुब्तला है, शिर्किया अफ़ाल में मुब्तला है, शिर्किया कामों के अंदर पड़ा हुआ है। तो मेरे भाइयों, मुसलमानों को तौहीद सीखने की ज़रूरत है, तौहीद को जानने की ज़रूरत है, तौहीद को समझने की ज़रूरत है। क़ुरान करीम आप पढ़ जाइए, पूरा क़ुरान मजीद तौहीद की तालीम से भरा हुआ है, शिर्क की मजम्मत से भरा हुआ है। और अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद के मसले को और शिर्क को मुख्तलिफ़ मिसालों के साथ समझाया है कि तुम जिन लोगों को अल्लाह के अलावा पुकारते हो उनकी क्या हैसियत है, वो क्या हैं, उनका क्या मकाम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया मथलुल लज़ीन अत्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि औलिया कमथलिल अनकबूत, बहुत अहम आयत है और बड़ी ज़ोरदार मिसाल अल्लाह ताला ने बयान की है। इत्तखज़त बैता व इन औहनल बुयूत लबैतुल अनकबूत लव कानू यालमून, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में एक मकड़ी की मिसाल दी है। फरमाया गया कि जिन लोगों ने अल्लाह ताला के सिवा और कारसाज बना लिए हैं, अल्लाह ताला के अलावा हाजत रवा और मुश्किल कुशा बना लिए हैं, उनकी मिसाल मकड़ी की सी है। वो एक घर बना लेती है, लेकिन मकड़ी का घर कितना कमज़ोर होता है, उससे ज़्यादा कमज़ोर कोई चीज़ नहीं होती। मकड़ी का घर कितना कमज़ोर है, रात दिन देखते हैं, मकड़ी कहीं भी जाला लगा लेती है और वही उसका घर है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन लोगों की हैसियत, जिन्हें अल्लाह के अलावा लोग हाजत रवा समझ रहे हैं, जिन्हें अल्लाह के अलावा मुश्किल कुशा समझ रहे हैं, जिन्हें अल्लाह ताला के अलावा रोज़ी देने वाला, बरकत देने वाला, औलाद का देने वाला, शिफा का देने वाला समझ रहे हैं, उनकी हैसियत ये है कि मकड़ी के घर से भी ज़्यादा कमज़ोर हैं। अल्लाह ताला फरमाता है वह इन औहनल बुयूत लान लबैतुल अनकबूत, कि उनका घर, उनकी हालत तो ऐसी है जैसे मकड़ी का घर होता है, मकड़ी जो घर बना लेती है, और सबसे ज़्यादा कमज़ोर घर मकड़ी का घर है। अगर लोग जाने और समझने की कोशिश करें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में मकड़ी की मिसाल दी है, मकड़ी के घर की, कि वो लोग इतने कमज़ोर हैं कि जितना कमज़ोर मकड़ी का जाला होता है उसका घर होता है।
इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और मकाम पर एक मिसाल दी है और सारी इंसानियत को खिताब किया है, सारे लोगों को, दुनिया में बसने वाले तमाम इंसानों को फरमाया, अय्युहन नास दुरिब मथलुन फस्तमिउ लहू इन्नल्लज़ीना तद'ऊन मिन दूनिल्लाह लन यखलुकू ज़ुबाबा वलव इज्तमऊ लहू। ऐ लोगों, हम तुम्हारे लिए एक मिसाल बयान कर रहे हैं, इसे गौर से सुनो, बहुत तवज्जो के साथ सुनो। क्या मिसाल है? कि अल्लाह ताला के अलावा जिनको भी लोग पुकारते हैं, जिनकी इबादत करते हैं, हाजत रवा और मुश्किल कुशा मानते हैं, वो सारे मिलकर एक मक्खी नहीं बना सकते, वो सब मिलकर एक मक्खी नहीं बना सकते। अल्लाह अकबर, कितनी शानदार मिसाल अल्लाह ताला ने बयान की है कि जिनको अल्लाह के अलावा पुकारा जा रहा है, हाजत रवा माना जा रहा है, मुश्किल कुशा माना जा रहा है, उनकी हैसियत यह है कि सारे जमा हो जाएं, एक दो नहीं, दुनिया में जितने हैं सब आ जाएं, लन यखलुकु ज़ुबाबं वलव इज्तमऊ लहू, एक मक्खी नहीं बना सकते। और उसके आगे जो अल्लाह ताला ने बात बयान की है वो बहुत ज़ोरदार है और समझने वालों के लिए बहुत नसीहत है। अल्लाह फरमाता है, वही यस्लुभुमुल ज़ुबाबु शैआ ला यस्तन्क़िज़ुहु मिन ज़ौफत तालिबु वल मतलूब मा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिह इन्नल्लाह लक़वियुन अज़ीज़। मक्खी बनाना तो बहुत दूर की बात है, मक्खी उनके खाने में से कोई चीज ले जाए तो उसे छुड़ा नहीं सकते। आपने देखा होगा मज़ारात पर बहुत सारी मिठाइयाँ लोग चढ़ाते हैं, जुमेरात के दिन बहुत कुछ होता है, मंगल के दिन बुतों पर बुतपरस्त लोग बहुत सी मिठाइयाँ स्पेशल बनती हैं और वो चढ़ाते हैं। मक्खी बैठती है और उसमें से कुछ ना कुछ ले जाती है, मक्खी का यही काम है। वो हमारे घरों में भी आती है तो खाने की चीज़ों पर बैठती है, उसमें से ले जाती है अपनी खुराक। तो हम लोग मक्खी को भगा भी सकते हैं, मार भी सकते हैं, लेकिन जो ज़र्रा खाने का उसने उठा लिया है हमारे खाने में से, या किसी मज़ार से या किसी मंदिर से, कोई शख्स उसे उसको छुड़ा नहीं सकता। मक्खी को जान से तो मार देगा आदमी, मक्खी मारने की दवाइयों के जरिए मक्खी को भगा तो देगा, लेकिन उस जर्रे को जो उसके पंजों में है, जो उसने मुंह में ले लिया है, उसे छुड़ा नहीं सकता। इतनी कमजोर पोजीशन है उन लोगों की जिन्हें अल्लाह ताला के अलावा पुकारा जा रहा है, जिनकी इबादत की जा रही है। एक और मिसाल अल्लाह ताला ने दी है, अल्लाह अकबर, फरमाया, والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير। अल्लाह के अलावा जिन लोगों को पुकारते हो, जिनकी इबादत करते हो, वो तो कितमीर के भी मालिक नहीं है। इस कायनात का मालिक तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है, इसके जर्रे जर्रे का मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है, हर शय का मालिक अल्लाह, और हर शय पर उसी की कुदरत है। इन्नल्लाहा अला कुल्ली शयइन कदीर, ये सिफत किसी दूसरे को हासिल नहीं है, यह कुदरत जो एक पूरी कायनात में अल्लाह ताला को हासिल है, किसी को नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जिन्हें लोग पुकारते हैं, जिनकी इबादत करते हैं, जिनको हाजत रवा और मुश्किल कुशा मानते हैं, जिनसे रोजियां तलब करते हैं, वो तो कितमीर के भी मालिक नहीं। कितमीर क्या है? इस आयत को आपने बारहा सुना होगा और अगर बातें याद रहती हों तो याद होगा, क्योंकि बहुत से लोग हमारे भाई भूल जाते हैं, सुनते हैं और भूल जाते हैं। कितमीर कहते हैं खजूर की गुठली पर जो सफ़ेद छिलका होता है, उसे अरबी में कितमीर कहते हैं। खजूर की गुठली हर एक ने देखी होगी और उस गुठली पर एक बहुत बारीक सा हल्का सा छिलका होता है सफ़ेद रंग, उस छिलकों को कितमीर कहते हैं। कितनी मामूली चीज़ है, अल्लाह फरमाता है कि मा यमलिकूना मिन कितमीर, वो तो कितमीर के भी मालिक नहीं है। इन तदऊहुम ला यस्मऊ दुआअकुम, अल्लाह अकबर,
तुम उन्हें पुकारो, तुम्हारी पुकार नहीं सुनते हैं। लोग बुतों के आगे खड़े होकर पुकारते हैं, वो नहीं सुनते हैं। कब्रों के आगे खड़े होकर पुकारते हैं, नहीं सुनते हैं। ना कब्रों में दफन लोग सुनते हैं, ना बाहर मिट्टी और लकड़ी और मुख्तलिफ धातुओं के बने हुए बुत कुछ नहीं सुनता, किसी को कोई सुनाई नहीं देता है। ला तस्मऊ दुआकुम, वो तुम्हारी पुकार तुम्हारी दुआ सुनते ही नहीं है। वलौ समऊ मस्तजाबू लकुम, और अगर थोड़ी देर के लिए फर्ज कर लो वो सुन भी लें, मस्तजाबू लकुम, उसे कबूल करने की ताकत उनमें नहीं है, जवाब देने की ताकत उनके पास नहीं है, वो तुम्हारी हाजत रवाई और मुश्किल कुशाई करने की ताकत नहीं रखते हैं। अल्लाह अकबर। और उसके बाद अल्लाह फरमाता है वयकफुरून वयौमल क़ियामति यकफुरून बिशिर्किकुम। अल्लाह अकबर। वयौमल क़ियामति यकफुरून बिशिर्किकुम। आज हम मुसलमान ये बातें करते हैं कि हम फलां सिलसिले से हैं, फलां सिलसिले में बैत हो गए हैं, फलां हमारा शजरा है, और ये हमें क़ियामत के दिन बख्शवा लेंगे, इसलिए हम इन्हें खुश करने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं, ये हमारे सिफारिशी हैं, अल्लाह के यहाँ हमारी सिफारिश करेंगे, इसीलिए हम इनको खुश करने के लिए इनकी कब्र को पुख्ता भी बना रहे हैं, इन पर चादरें भी चढ़ा रहे हैं, इनके गुंबद भी बना रहे हैं, बेहतरीन टाइल और पत्थर से उसको सजा भी रहे हैं, साल में उर्स भी करते हैं, कवालियाँ भी होती हैं, सारे काम होते हैं। तो ये कल क़यामत के दिन हमारे लिए सिफारशी हो जाएगी। अल्लाह ताला फरमाता है इस आयत में वयौमल क़ियामति यकफुरून बिशिर्किकुम, ये तुम जिनको पुकार रहे हो, जिनको हाजत रवा समझ रहे हो, जिनको मुश्किल कुशा मान रहे हो, ये इनकार कर देंगे तुम्हारे इस काम का। अल्लाह हमने नहीं कहा था इनसे, हमने नहीं कहा था कि हमारे आगे झुकना, हमसे औलाद मांगना, हमसे रोजी मांगना, हमसे बरकतें तलब करना, हमने नहीं कहा था। वयौमल क़ियामति यकफुरून बिशिर्किकुम, तुम्हारे शिर्क का इनकार कर देंगे। तो इसलिए मेरे भाइयों, एक अल्लाह के बनकर रहें हम लोग, इसी में कामयाबी है। एक अल्लाह है वाहिद की ही इबादत करें और सब कुछ उसी से मांगें, दुआएं उसी से करें, तमन्नाएं उसी से लगाएं, उम्मीदें उसी से लगाएं, बरकतें उसी से तलब करें, औलाद उसी से मांगे, रोजी उसी से मांगे, शिफा उसी से मांगे, सब कुछ जो भी ज़रूरियात हैं हम सब उस अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अखीर में एक बात और बयान कर दी, सारी इंसानियत को खिताब करके फरमाया या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, ए लोगो हमने तुम्हारी पोजिशन तो बता दी है, तुम्हारी हैसियत बता दी है कि तुम कितमीर के भी मालिक नहीं हो, जिनको पुकार रहे हो वो कितमीर के भी मालिक नहीं है। आगे सुन लो तुम्हारी हैसियत क्या है, अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, तुम सब अल्लाह के फकीर हो, अल्लाह के मोहताज हो। सारी इंसानियत को शामिल किया है इसमें, या अय्युहन नास, क्या नबी, क्या वली, क्या सहाबी, क्या अहले बैत, क्या औलिया, क्या सालिहीन, क्या शुहदा, सब शामिल हैं इसमें। आज जो शिर्क हो रहा है उम्मत मुस्लिमा में, वो कई तरह से हो रहा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से मोहब्बत के नाम पर, अहले बैत से मोहब्बत के नाम पर, और अवलिया से मोहब्बत के नाम पर, सहाबा से मोहब्बत के नाम पर, ये मोहब्बतों के नाम पर शिर्क हो रहा है। नबी से मोहब्बत और अल्लाह की शान में गुस्ताखी, सहाबा और अहले बैत से मोहब्बत और अल्लाह की शान में गुस्ताखी, अवलिया अल्लाह से मोहब्बत का दावा और अल्लाह की शान में गुस्ताखी, शिर्क अल्लाह की शान में सबसे बड़ी गुस्ताखी है, और इतनी बड़ी गुस्ताखी है कि तौबा किए बगैर अगर आदमी मर गया तो उसकी बख्शिश नहीं है, उसकी नजात नहीं है, बख्शा नहीं जाएगा। तो अल्लाह फरमाता है या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, ऐ लोगो तुम सब अल्लाह के मोहताज हो, अल्लाह के फकीर हो। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि वल्लाहु हुवल गनीयुल हमीद, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ही गनी है और वही तारीफ के लायक है।
मेरे भाइयों, गनी अल्लाह है, हम फकीर हैं, हम मोहताज हैं, तमाम उमूर में अल्लाह रब्बुल आलमीन के मोहताज हैं। इसलिए किसी इंसान को गौस मत कहिए, कोई गौस नहीं है। फरियाद रसा, फरियादों को पूरा करने वाला वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ही है। कोई मुश्किल कुशा नहीं है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को लोग मुश्किल कुशा कहते हैं, बल्कि बाज़ तबकों का तो हाल ये है कि उनका नाम इसके बगैर लेते ही नहीं है, कहते हैं मुश्किल कुशा हजरत अली, अली मुश्किल कुशा। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुश्किल कुशा नहीं है, ना हयात में थे ना मरने के बाद हैं, क़यामत तक कोई मुश्किल कुशा नहीं है। जब वो जिंदा थे तब भी मुश्किल कुशा नहीं थे और वफात के बाद भी मुश्किल कुशा नहीं। इसी तरह शेख अब्दुल कादिर जीलानी को लोग कहते हैं गौस आज़म, गौस अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसके अलावा कोई नहीं, और गौस ही नहीं गौस आज़म, अल्लाह अकबर, अल्लाह की तौहीन है ये, अल्लाह की शान में गुस्ताखी है। फरियाद रसा, और सबसे बड़ा फरियाद रसा अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसके अलावा कोई नहीं। इसलिए मेरे भाइयों, किसी भी वली को, नेक आदमी को, किसी भी अच्छे इंसान को गौस नहीं समझना चाहिए। अल्लाह ताला ने उनके लिए इस्तलाहत बयान की हैं। अल्लाह ने मुसलमानों को मोमिनीन कहा है, अल्लाह ने मुसलमानों को सालिहीन कहा है, अल्लाह ने मुसलमानों को सादिकीन कहा है, अल्लाह ने मुसलमानों को कानितीन कहा है, अल्लाह ताला ने मुसलमानों को साबिरीन कहा है। बहुत सारे नाम दिए हैं, बहुत सारी सिफात बयान की हैं। हम इन पर इक्तफा करें जो अल्लाह ने अपने बंदों के बारे में जो अल्फाज खास किए हैं। जो अल्लाह के लिए खास हैं उन्हें अल्लाह के लिए रखें, जो बंदों के लिए हैं वो बंदों के लिए रखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी शख्सियत तो दुनिया में कोई नहीं है, ना आई है और ना आएगी क़यामत तक। जो दर्जात, जो फजाइल, जो रुतबा, जो मकाम अल्लाह ने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया वो किसी को हासिल नहीं। जो इल्म आपको अता किया वो इल्म भी किसी के पास नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों में, अंबिया में सबसे बड़े आलिम थे, सबसे बड़े आलिम। आपसे ज़्यादा इल्म अल्लाह ताला ने किसी को दिया ही नहीं। लेकिन इन तमाम खूबियों के बावजूद मुख्तारे कुल नहीं बनाया, हाजत रवा नहीं बनाया, मुश्किल कुशा नहीं बनाया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं इसकी दलील हैं। आप जो दुआएं फरमाते थे अल्लाह अकबर, उन दुआओं को आप पढ़ें और उनके तर्जुमे पर गौर करें, क्या क्या किस अंदाज में अल्लाह ताला को पुकारते थे। अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुका, अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, वबनु अब्दिका तेरे बंदे का बेटा हूँ, वबनु अमती का तेरी बंदी का बेटा हूँ, नासियती बियदिक मेरी पेशानी तेरे हाथ में। अल्लाह अकबर, इस अंदाज में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआएं करते थे कि अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, तेरे बंदे का बेटा हूँ, तेरी बंदी का बेटा हूँ, मेरी पेशानी तेरे हाथ में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात तैयबा पढ़ जाइए। कभी आपने ये नहीं कहा कि मैं हाजत रवा हूँ, मैं मुश्किल कुशा हूँ, मैं फरियाद रसा हूँ। कभी ये तालीम नहीं दी, लोगों को अल्लाह की तौहीद की तरफ बुलाया। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ऐलान करा दिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कुल अताबुदून मिन दूनिल्लाह मा ला यमलिकु लकुम दर्रन वला नफा वल्लाहु हुवस समीउल अलीम। अल्लाहु अकबर। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए, आप कह दीजिए, क्या तुम अल्लाह के सिवा उनकी इबादत करते हो जो ना तुम्हारे नुकसान के मालिक हैं और ना नफा के मालिक हैं। वो तो तुम्हारे नफा नुकसान के मालिक नहीं हैं, कुछ भी नहीं हैं, ऐसे की इबादत करते हो। इसी तरह एक और आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكٌ إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ أَفَلَا تَتَفَكَّرُونَ। बड़ी अहम आयत है, सूरह अनआम की आयत नंबर 50 है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐलान कराया जा रहा है
आप कह दीजिए, आप फरमा दीजिए क्या कि न तो मैं तुमसे ये कहता हूँ कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने हैं, मैं अल्लाह के ख़जानों का मालिक नहीं हूँ। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों में ऐलान कर दीजिए, कोई गलत फहमी का शिकार ना हो, आपकी पोजिशन वाजे की जा रही है। आप बता दें लोगों को कि मैं अल्लाह के ख़जानों का मालिक नहीं हूँ और मैं गैब भी नहीं जानता हूँ। गैब का इल्म भी अल्लाह को है, उसके अलावा किसी को नहीं है। और न मैं तुमसे ये कहता हूँ कि मैं फरिश्ता हूँ, मैं फरिश्ता भी नहीं हूँ, मैं गैब भी नहीं जानता हूँ, मैं अल्लाह के ख़जानों का मालिक भी नहीं हूँ। मेरे पास जो वही आती है मैं उसकी पैरवी करता हूँ, जो अल्लाह का पैगाम मुझ पर नाजिल होता है उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारता हूँ। और उसके बाद कहा गया कि आप ये भी लोगों को बता दें, मिसाल देकर समझा दें कि अंधा और बीना क्या बराबर होते हैं? देखने वाला और जिसकी जो बसारत से देखने से महरूम है, क्या दोनों बराबर हैं? तो अल्लाह ताला ने ये मिसाल दे दी। तो मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पोजीशन भी वाज़े कर दी गई। इसी तरह एक और आयत है जिसमें कहा गया है, कुल्ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अ वला दर्रन इल्ला माशा अल्लाह वलौ कुंतु आलमुल गैब लस्तकसरतु मिनल खैर वमा मस्सनी अस्सू इन अना इल्ला नज़ीरुन मुबशिरुन लिक़ौमिन युमिनून। ये भी आयत उसी से मिलती जुलती है। कहा, आप कह दीजिए, आप ऐलान कर दीजिए कि मैं खुद अपनी ज़ात के लिए भी किसी नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं हूँ। अल्लाह अकबर, अपनी ज़ात के लिए भी किसी चीज़ के नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं हूँ। अल्लाह अकबर, मगर जो अल्लाह चाहे। और अगर मैं गैब की बातें जानता तो अपने लिए बहुत से खैर और मुनाफे की चीज़ें जमा कर लेता, मुझे कोई नुकसान ना पहुंचता, कोई तकलीफ़ ना पहुंचती। आपने तो सीरत के वाक़यात सुने हैं, ताइफ में आपको ज़ख़म आए, उहद में आपको ज़ख़म आए, बहुत से मौक़ों पर आपको तकलीफ़ें हुई। तो फरमाया, अगर मैं गैब जानता होता तो अपने लिए बहुत सारे फ़ायदे की चीज़ें जमा कर लेता और मुझे कोई ज़रर को नुकसान भी ना पहुँच पाता। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के नबी की पोजीशन वाजे, अपनी पोजीशन वाजे की, अल्लाह ने अपने नबी की पोजीशन वाजे की और क्या फरमाया कि मैं तो महज अल्लाह ताला की तरफ से डराने वाला, खुशखबरी देने वाला भेजा गया हूँ उस कौम के लिए जो ईमान वाली है। तो इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह के अलावा कोई हाजत रवा नहीं है। तो औलिया अल्लाह से सच्ची मोहब्बत ये है कि उनके रास्ते पर चला जाए। अहले बैत तो सहाबा इकराम से सच्ची मोहब्बत ये है कि उनके मनहज व मसलक पर चला जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत ये है कि अल्लाह की तौहीद को इख्तियार करते हुए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा की पैरवी की जाए। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए और हर तरह के शिर्क से, बिदात से हम सबको बचाए। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूह इन्नहु हुवल गफूरुर।